वालेकुम जी। आज हम आपको बना के देंगे कड़ी। दही से बना हुआ एक डिश है जिसको कड़ी कहते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम तेल में प्याज को ब्राउन करेंगे। ये पहले से ही मैंने इसको डाला हुआ था ब्राउन होने के लिए। इसमें अब हम शामिल करेंगे ज़ीरा, ये प्याज ब्राउन हो चुका है। इसमें अब हम शामिल करेंगे लहसुन, टमाटर, हरा धनिया। चम्मच चलाते जाएंगे। तब तक हम चम्मच चलाते जाएंगे जब तक ये टमाटर इसमें गल जाए मुकम्मल। और उसके बाद इसमें हम मसाले शामिल करेंगे। इसका तरीका बहुत ही आसान है, इसकी रेसिपी बहुत इजी है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। गरम मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च। हंडी का मसाला, और इसमें अब हम नमक डालेंगे। जब ये अच्छी तरह भून जाए तो फिर इसमें हम दही शामिल करेंगे। ये अच्छी तरह मसाले भून गए हैं, इसमें अब हम दही शामिल करेंगे। ये तकरीबन आधा किलो दही है। और एक ख्याल जहन में ज़रूर बात याद रखें, जब इसको हम इसमें शामिल करेंगे तो मुसलसल चम्मच चलाते जाएंगे। चम्मच चलाते जाएंगे। बहुत ही मज़ेदार खुशबू आने लगी है। इसको तकरीबन 1-2-3 मिनट इसको हम आग पे रखेंगे और उसके बाद ये तैयार हो जाएगा। ये बस तैयार हो चुका है जी।
इस वीडियो को देखने का बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया।